सैमसंग का 30 लीटर का माइक्रोवेव है और आवाज़ आप इसकी सुन सकते हो। आवाज़ आपने सुन ली माइक्रोवेव की। ये फ़ैन मोटर की आवाज़ है। फ़ैन मोटर का एक वायर निकाल देंगे हम, फिर उसको चला करके देखेंगे इसमें अब आवाज़ तो नहीं है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि इस माइक्रोवेव में 4 प्रॉब्लम है और चारों प्रॉब्लम का हम एक एक करके सॉल्यूशन करने वाले हैं। आप देख सकते हो। अब हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं तो ये बिल्कुल साइलेंट चल रहा है एकदम। एक प्रॉब्लम का पता हमें चल गया है। फ़ैन मोटर चेंज होने के बाद में एक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दूसरी प्रॉब्लम है इसका जो टच पैनल है ये काम नहीं करता है। हम अभी चेक कर रहे हैं तो ये एकदम सही काम कर रहा है, आप देख सकते हो। लेकिन मैम कह रही हैं कि भाई ये कभी कभी बिल्कुल भी काम नहीं करता है, कोई भी फंक्शन ऑपरेट नहीं होता है इससे। तो इसके लिए हम पीसीबी निकाल चुके हैं और इसका हम पैनल बनवाएंगे। टच पैनल चेंज नहीं करेंगे, टच पैनल यही रहेगा और जो पीसीबी में कनेक्शन है वो हटा करके पैनल बन जाएगा। अंदर से वायर कनेक्ट हो जाएंगे पीसीबी के साथ में। तीसरी प्रॉब्लम है इसकी लाइट नहीं जलती है, तो आप देख सकते हो बल्ब फ्यूज है इसका। चौथी प्रॉब्लम है जब हम डोर क्लोज करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो डोर के पास से स्पार्किंग की आवाज़ आती है। तो उसके लिए हम 2 डोर स्विच लेकर के आए। जो भी ख़राब होगा उसे चेंज कर देंगे। और इसमें हमने जहाँ जितने भी फंक्शन हैं टच पैनल पे सारी जगह पे हमने कीज़ फिट करवा दी हैं। तो सबसे पहले हम फटाफट से अब इसकी पीसीबी को फिट कर देंगे। जिस तरीके से हमने सारे कनेक्शन निकाले उसी तरीके से हम सारे कनेक्शन इसके कंप्लीट कर देंगे और उसके बाद में हम फ़ैन मोटर रिप्लेस करेंगे। तो आप देख सकते हो एक एक करके सारे पार्ट्स लगा लेंगे हम। उसके बाद में इसको चला करके चेक करेंगे। पीसीबी के सारे कनेक्शन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। ये अर्थ का वायर है, इसको भी हम अच्छे से कस देंगे। अब हम फ़ैन मोटर को रिप्लेस कर लेंगे। तो इसमें 2 स्क्रू हैं, एक ऊपर की साइड में एक नीचे की साइड में और 3 लॉक हैं इसमें। हल्का सा हम ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे स्क्रू खोलने के बाद में तो ये आसानी से निकल जाएगा। एक स्क्रू यहाँ रह गया है इसका। इसका एलन की अलग आता है, वो हमारे पास है नहीं, तो हमने नॉक प्लस की मदद से इसको खोल लिया है। और ये फ़ैन मोटर का जो कवर है ये पूरा हमारा फ्री हो चुका है। इस कवर को निकालने के लिए हमने हीटर के कनेक्शन निकाल दिए। आप देख सकते हो अगर नहीं निकालते तो ये प्रॉब्लम करते और हो सकता है वायर खिंच भी जाते थिम्बल में से। तो हमने उनको अलग कर दिया है। अब आसानी से हमारा कवर पूरा निकल आया है विद मोटर। ये मोटर एल्युमिनियम बाइंडिंग में है, आप देख सकते हो। और हम जो लेकर के आए हैं वो कॉपर बाइंडिंग में है और इसमें 2 स्क्रू कसे रहते हैं, आप देख सकते हो। ये कॉपर बाइंडिंग है। दोनों स्क्रू को खोल के हमने मोटर को अलग कर दिया है। अब हम नई वाली मोटर को इसमें फ़िट कर लेंगे जिस तरीके से हमने पुरानी मोटर को खोला है। मोटर को कवर में फ़िट करने के बाद में अब हम इसका फ़ैन ब्लेड भी लगा देंगे और फ़ैन ब्लेड लगाने के बाद में हमने जिस तरीके से इस कवर को निकाला है सेम उसी तरीके से हम इसको फ़िट कर देंगे। तो आप देख सकते हो मोटर कंप्लीट कस गई है हमारी। अब हम इसको जिस तरीके से हमने निकाला था उसी तरीके से हम फ़िट कर देंगे। कवर के लॉक को हमने ग्रुप में फंसा दिया, आप देख सकते हो। और जो एलन की वाला स्क्रू था उसको हमने हटा दिया, नॉर्मल स्क्रू कस दिया उसकी जगह पे। अब हम फ़ैन मोटर के कनेक्शन लगा रहे हैं, आप देख सकते हो। फ़ैन मोटर के कनेक्शन लगाने के बाद में जो हमने हीटर के कनेक्शन निकाले थे उनको भी लगा देंगे अच्छे से। हीटर के भी कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसका बल्ब रिप्लेस कर देंगे। बल्ब का जो जैक है ये एक दूसरे से चिपका हुआ आता है। कोई टेक्नीशियन आया होगा, कभी इसमें बल्ब चेंज हुआ होगा तो वो दूसरे ब्रांड का फ़िट कर दिया है। इसी वजह से उसने काट करके अलग अलग लगाया होगा, क्योंकि ये हम जो लेकर के आए ये सैमसंग का ही बल्ब है।
और जो पहले वाला लगा हुआ है वो किसी अदर ब्रांड में लगता होगा वो। बल्ब फिट करने के बाद में अब हम माइक्रोवेव को ऑन करेंगे और इसके डोर को ओपन क्लोज करके चेक करेंगे किस वाले डोर स्विच में स्पार्किंग हो रही है। तो आप देख सकते हो हम इसको ओपन क्लोज कर रहे हैं, तो अभी हमें कोई भी स्पार्किंग नहीं दिख रही है। अब हम सबसे पहले एक बाउल में पानी लेंगे और इसको स्टार्ट करके देखेंगे कि अब स्पार्किंग आ रही है या नहीं आ रही है। तो एक डोर स्विच में जैसे हमने स्टार्ट किया स्पार्किंग दिखी। अब सबसे पहले हम एक बाउल में पानी लेकर के इसमें गर्म करके देखेंगे, उसके बाद में हम डोर स्विच भी इसका रिप्लेस कर देंगे। तो आप देख सकते हो हमने 30 सेकंड का टाइमर लगा करके इसको स्टार्ट कर दिया है। टाइमर एंड होने के बाद में हमने बाउल को बाहर निकाला तो बाउल हमसे पकड़ा भी नहीं जा रहा था। आप देख सकते हो उंगली पानी से जैसी टच हुई एकदम दूर कर ली हमने। उसके बाद में अब हम डोर स्विच को चेंज करेंगे। तो डोर स्विच में ये दो लॉक होते हैं ऊपर नीचे, इसको हम नीचे वाले को नीचे प्रेस करेंगे और ऊपर वाले को ऊपर, तो हमारा डोर स्विच एकदम फ्री हो जाएगा इस तरीके से। इस डोर स्विच को हमने निकाल करके चेक किया तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, इसको हमने वापस से फिट कर दिया। इसके बाद में हमने ऊपर वाले डोर स्विच को निकाला तो उसके टर्मिनल स्पार्किंग की वजह से जल रहे थे, तो उसको हमने निकाल करके अलग कर दिया है और नया वाला डोर स्विच हमने रिप्लेस कर दिया, आप देख सकते हो। और जिस तरीके से निकाला था सेम वही प्रोसेस है उसको लगाने का। नीचे वाले को हल्का सा नीचे प्रेस कर लेंगे और ऊपर वाले लॉक को ऊपर कर देंगे, तो वो आसानी से अपनी जगह पे फिट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो इसको हम फिट कर रहे हैं। डोर स्विच फिट करने के बाद में अब हम इसको दोबारा से चेक करेंगे कहीं स्पार्किंग तो नहीं है। तो हमने इसको चेक किया, एकदम परफेक्ट था, कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। माइक्रोवेव को हमने पूरे तरीके से चेक कर लिया, अब इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और जो हमने पैनल बनवाया है ये लंबा चलेगा, टच पैनल अगर हम डालते तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। माइक्रोवेव की टेस्टिंग करने के बाद में अब हम इसके टॉप कवर को भी कस देंगे। आप देख सकते हो इसके टॉप कवर को अच्छे से फिट करने के बाद में इसके सारे स्क्रू हम कंप्लीट कर देंगे। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारी वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर इंस्टाग्राम फेसबुक पे देख रहे हो तो उसे फॉलो कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके की नॉलेज वाली वीडियो हम तीनों प्लेटफॉर्म पे अपलोड करते रहते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई सवाल पूछना है तो तीनों प्लेटफॉर्म पे हमारा व्हाट्सअप लिंक अवेलेबल है, आप हमसे बात कर सकते हो। फिलहाल हमारा माइक्रोवेव ओके हो चुका है, इसके सारे स्क्रू कस के हमने कंप्लीट कर दिया और मैम को चेक भी करा दिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो काफ़ी आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और ये भी बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो।